Good morning, students. Today we will study about business studies, class 11th. Okay, chapter 1, nature and purpose of business. Before this video, we study about human activities, and human activities is divided into two forms: economic activities and non-economic activities. Okay, and we also study about what is difference between economic activities and non economic activities. ये इतना हम लोगों ने पढ़ लिया है. टुडे लेट्स स्टार्ट इट न्यू टॉपिक, दैट इज कैरेक्टरिस्टिक एंड फीचर ऑफ बिजनेस. बिजनेस के कैरेक्टर क्या होते हैं और उनके फीचर्स क्या होते हैं, हमें अपनी नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करनी है. ओके, फर्स्ट कैरेक्टर इज गिवन an economic activity. As we know that business is an economic activity because it is a form of economic activities. Okay, because a person is doing particular activity for their livelihood or earning money in a form of profit, in a form of fees, in a form of remuneration is economic activity. इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हम लोगों ने पहले भी पढ़ी. इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ क्या होती हैं? तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ ऐसी एक्टिविटीज़ जिसमें कोई पर्सन या पीपल रेगुलरली इंगेज होता है विथ अ मोटिव ऑफ अर्निंग प्रॉफिट, विथ अ व्यूइंग ऑफ अर्निंग प्रॉफिट अर्न करने के उद्देश्य से जब कोई बिजी रहता है तो हम उसे इकोनॉमिक एक्टिविटी कहते हैं. और बिजनेस में क्या है? बिजनेस में जब भी कोई पर्सन इंगेज होता है तो फॉर देयर अर्निंग फॉर देयर लाइवलीहुड और मनी के लिए ही इंगेज रहता है. ओके, प्रोडक्शन एंड प्रोक्योरमेंट ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. प्रोडक्शन एंड प्रोक्योरमेंट, बिजनेस क्या है? प्रोडक्शन है किस चीज़ का? गुड्स का. गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन हम बिजनेस कहेंगे. ठीक है, जब भी गुड्स एंड सर्विसेज जस्ट लाइक पेन, शुगर, टेक्स्ट बुक, मशीनरी, ये सारी चीज़ें जब प्रोड्यूस होती हैं, ठीक है, तो वो हमारी गुड्स कहलाती हैं. गुड्स और सर्विसेज दो वर्ड आया है तो हम आपको डिफरेंस बता दें. गुड्स आर the physical appearance of things which satisfy the need of human being. जो हमारी नीड को फुलफिल करे, फिजिकली अपीयर रहे, ठीक है, उसे हम लोग क्या कहते हैं? गुड्स कहते हैं. एंड सर्विसेज आर इंटेंजिबल फोर्स. ठीक है, ये एक इंटेंजिबल फोर्स होता है विच इंक्लूड ट्रांसपोर्ट, बैंकिंग, इंश्योरेंस, कम्युनिकेशन. ठीक है, इस टाइप की सर्विसेज जब प्रोवाइड की जाती हैं हम बिजनेस के थ्रू तो हम उसे क्या कहते हैं? सर्विसेज कहते हैं. सर्विसेज कैसी होती हैं? इंटेंजिबल, मतलब जिसे हम लोग छू या देख नहीं सकते. वी ओनली फेल्ट दैट. ठीक है, एंड इट सेटिस्फाई अवर नीड. हम उसे फील कर सकते हैं और वो हमारी नीड को सेटिस्फाई करते हैं, उन्हें हम सर्विसेज कहते हैं. तो हम लोग बात किसकी कर रहे थे? आवर सेकेंड टॉपिक, दैट इज प्रोडक्शन एंड प्रोक्योरमेंट ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस करना और उसको सेफली वन पर्सन टू अनदर पर्सन पहुंचाना ही हमारा क्या है? बिजनेस है. एक्सचेंज, सेल और एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज फॉर द सेटिस्फैक्शन ऑफ ह्यूमन नीड. ह्यूमन की जो नीड है उसके सेटिस्फैक्शन के लिए हम सेल और एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज करते हैं तो वो ही हमारा बिजनेस कहलाता है. ओके, दैट इज़ अवर थर्ड पॉइंट. नाउ फोर्थ पॉइंट, डीलिंग इन गुड्स एंड सर्विसेज ऑन रेगुलर बेसिस. ठीक है, रेगुलर बेसिस पे जब हम कोई भी गुड्स को सेल और एक्सचेंज करेंगे, रेगुलर डीलिंग करेंगे गुड्स एंड सर्विसेज की, तो वो हमारा बिजनेस कहलाता है. फॉर एग्जांपल के साथ समझिए कि मेरे पास एक बंगलो है. ओके, और मैं उस बंगलो को सेल करके एक बहुत ही बड़ा या दूसरा बंगलो परचेस करने वाली हूँ. ठीक है, तो ये हमारा बिजनेस है? नहीं. क्यों? क्योंकि मैंने क्या किया, उसको सिर्फ अपने सेटिस्फैक्शन के लिए मैंने उसे सेल करके दूसरा परचेस किया. इट इज़ नॉट, आई एम नॉट डूइंग दिस एक्टिविटी
ऑन अ रेगुलर बेसिस, हम इस एक्टिविटी को रेगुलर बेसिस पे नहीं कर रहे हैं, ठीक है। मतलब ये डीलिंग प्रॉपर्टी डीलिंग का वर्क मेरा नहीं है। मैंने क्या किया कि 10-15 साल में एक बार मैंने अपने बंगलों को सेल करके न्यू बंगलो परचेज कर लिया, ओके। तो ये हमारा क्या है, बिजनेस नहीं है। लेकिन रेगुलरली अगर हम यही प्रॉपर्टी डीलिंग का वर्क करें तो वो हमारा बिजनेस हो सकता है। मतलब बिजनेस में जो एक्टिविटी इन्वॉल्व होगी वो कैसी होगी, रेगुलर बेसिस, लगातार होने वाली होगी, ओके। बिजनेस का नेक्स्ट कैरेक्टर क्या है, प्रॉफिट अर्निंग। जब भी कोई बिजनेस परफॉर्म किया जाएगा, बिजनेस की एक्टिविटीज़ की जाएंगी, सेल परचेज प्रोक्योरमेंट ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज होंगे, तो वो किस लिए होंगे, फॉर द अर्निंग प्रॉफिट, फॉर द व्यूइंग प्रॉफिट, प्रॉफिट अर्न करने के बेसिस पे होंगे। अनसर्टेनिटी ऑफ रिटर्न in business, there is not a fixed return दैट इज़ प्रॉफिट और लॉस, ठीक है। कोई भी फिक्स्ड रिटर्न नहीं होता है कि रिटर्न आपको प्रॉफिट में ही मिलेगा या लॉस में मिलेगा, ठीक है। इसलिए बिजनेस में क्या कहा गया, अनसर्टेनिटी ऑफ रिटर्न। रिटर्न जो भी आप इन्वेस्ट कर रहे हैं उसका रिटर्न क्या है, अनसर्टेन, मतलब अनफिक्स्ड, फिक्स्ड नहीं है। नाउ अवर नेक्स्ट पॉइंट दैट इज एलिमेंट ऑफ रिस्क, ठीक है। एलिमेंट ऑफ रिस्क के बारे में क्या बताया गया, तो रिस्क क्या है, रिस्क क्या है, तो रिस्क भी अनसर्टेन होता है, ठीक है, अनफिक्स्ड होता है। देयर इज ऑलवेज सम एलिमेंट, देयर इज ऑलवेज सम एलिमेंट्स इन्वॉल्व्ड इन बिजनेस इन द फ्यूचर इज अनसर्टेन एंड बिजनेस हैज़ एंड बिजनेस and business has partially no control over several factors affecting profit। मतलब बिजनेस में जो इन्वेस्टमेंट हो रहा है वो क्या है, वहाँ पे रिस्क है। देयर इज सम फैक्टर्स, पार्शियली कुछ ऐसे फैक्टर्स होते हैं जिस पे हमारे बिजनेस का कोई कंट्रोल नहीं होता है, और उसी चीज़ को हम क्या बोलते हैं, रिस्क बोलते हैं। जैसे कि स्ट्राइक, या फिर लॉक आउट ऑफ द वर्कर्स, ओके, इंक्रीजिंग कंपटीशन, कंपटीशन इंक्रीज हो जाए, या फायर, थेफ्ट, एक्सीडेंट, इस टाइप की एक्टिविटीज़ होती हैं, तो ये हमारा किससे रिलेटेड है, रिस्क से रिलेटेड है। बिजनेस में रिस्क ऑलवेज इन्वॉल्व होते हैं, ओके। अवर नेक्स्ट टॉपिक इज, हमारा नेक्स्ट टॉपिक, ये आप वीडियो में स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका, ठीक है, और इसको प्रॉपर स्टडी कर लीजिएगा। ये भी हमारे पॉइंट किसके हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ बिजनेस के हैं, बिजनेस के कैरेक्टरिस्टिक्स लिखे हुए हैं, 7 पॉइंट्स एक्सप्लेन किया हुआ है। आप इसका स्क्रीनशॉट लेके अपने नोट्स में इसको यूज़ कर सकते हैं। थैंक यू। In our next video we will study about, in our next video we will study about business profession and employment. Thank you everybody, have a nice day.